अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों अजीज़ों, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ आप और आपके परिंदे खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अच्छा दोस्तों, ये अगर आप देख रहे हो तो ये है हमारे पास गंदम। ठीक है, तो इसको जो है ना बेसिकली हम बना क्या रहे हैं, हम स्प्राउट बना रहे हैं। ठीक है, तो ये आप पानी चेक कर रहे होंगे, पानी मैंने इसमें मिक्स किया हुआ है। ठीक है, ये इस तरह का एक बाउल लेना है आपने। ठीक है, कुछ भी हो, बाउल हो, प्लेट हो, जो भी हो। ठीक है, उसमें आपने क्या कर देना है, उसमें आपने गंदम मिक्स कर देनी है। गंदम डाल के उसमें जो है ना गंदम में आपने पानी मिक्स कर देना है, ये बिल्कुल लेवल बराबर कर देना है आपने। ठीक है, अच्छा इसको आपने अगर तो जो है ना सिर्फ आपने जो है ना सॉफ्ट फूड बनाना है, तो आप सिर्फ रात में जो है ना आपने क्या किया, इसमें भिगो के रख दिया। सुबह वो समझो तैयार हो गया, सुबह आपने अपने परिंदों को दे देना है, अगर आपने सॉफ्ट फूड बनाना है। अगर आप स्प्राउट की तरफ जा रहे हैं, स्प्राउट असल में आपके जो परिंदे होते हैं जब ये अंडे बच्चे करते हैं ना, तो इस एक दाने में ना जब ये स्प्राउट बन जाता है, तो इसमें अभी तो ये नहीं है स्प्राउट। ठीक है, तो इसमें से ना जब आप ज़ोर देंगे, अभी तो ये खुल भी नहीं रहा है क्योंकि मैंने अभी अभी पानी डाला है। तो इसमें जब ज़ोर देंगे तो यहाँ से जो है ना पानी निकलेगा। वो परिंदों को बहुत ज़्यादा जो है ना परिंदे उसके बड़े शौकीन होते हैं। और साथ में ये है कि अंडों की जो है ना वो अच्छी नशोनुमा, और अंडे कह रहा हूँ, बच्चों की अच्छी नशोनुमा होती है उससे, और बच्चे भी बड़े जो है ना उसको लाइक करते हैं। ठीक है, और परिंदों के पैरट्स, बजिस के पैरट्स जो है, अपना पेरेंट्स जो हैं, इनको बड़ी आसानी होती है। बस यहाँ से पानी निकाला, इसमें से खुराक निकाली और अपने बच्चों को दे दी। सही है, ज़िंदगी उनकी भी आसान। क्योंकि मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि यार देखो, आप अगर इस काम में आना चाह रहे हैं, पहली बात तो ये है कि आप जब आओ जब आपको शौक़ है, पहली बात। दूसरी बात, अगर आप इस काम में आना चाह रहे हैं मेरे भाई, तो आपने परिंदों का ख्याल रखना है। आप अगर परिंदों का ख्याल रखेंगे ना, तो परिंदे आपका ख्याल रखेंगे। परिंदे आपका किस तरह, आपने किस तरह परिंदों का ख्याल रखना है, आपने उसकी प्रॉपर खुराक, हर चीज़ जो है ना, टेम्परेचर वम्परेचर सारा जो है ना प्रॉपर देना है उनको। तो वो फिर आप आपका ख्याल कैसे करेंगे, वो ज़्यादा अंडे देंगे। ठीक है, अपने बच्चों की नस्ल अच्छी करेंगे, बच्चे जो है ना अच्छी तरह पालेंगे। ठीक है, तो ऑब्वियसली आपको फ़ायदा होता है। सही है उससे। तो एक और चीज़ मैं जो है ना आपको बताता जाऊं यार, बात सिर्फ इतनी सी है कि आजकल जो है ना अगर हम कीमत देखें तो बदकिस्मती कहूँ तो भाई, ये जो मिक्स दाना है तो इनकी कीमतें जो है ना वो महंगी से महंगी तरीन ये जो है ना होती जा रही है। ठीक है, अब बजरी जो है ना ये आपका बिकेगा, इसकी जो जोड़ी है वो आपकी बिकेगी ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना 400 रुपये, 500 रुपये। मैं जो है ना इनकी म्यूटिशन वगैरह की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सादा बजीज की बात कर रहा हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा ये 400 रुपये या 500 रुपये बिकेगा, इससे ज़्यादा नहीं बिकेगा। ठीक है, रेड आइज मतलब 550 कर दो, सही है। इससे ज़्यादा नहीं बिकने वाली चीज़। अब अगर एक चीज़ है उसने 400 या 500 रुपये में बिकना है, ठीक है, तो उसको जो है ना आप 110, 120, 130, अभी मैं एक शॉप वाले से पूछ कर आया, मिक्स दाने का कहता है 130 रुपये। तो यार समझ से बाहर है ये लोग क्या कर रहे हैं। ठीक है, उसका तोड़ तो ये है कि भाई आप इसको सॉफ्ट फूड देंगे, सही है, गंदम दें, गंदम से आपके परिंदे नहीं मरते यार, सीधी सी बात है। ठीक है, अच्छा अब कुछ लोग बोलेंगे कि यार गंदम से जो है ना इसमें चर्बी आ जाती है, तो उसका देखो हर चीज़ का हल है। सही है, हर चीज़ का एक तोड़ है। आप अपने परिंदों को गंदम दें, सही है, इस तरह भिगो के आपने जो है ना इस तरह बाउल लेना है, बाउल में भिगोया, भिगोने के बाद आपने क्या किया जनाब, आपने 24 घंटे के लिए रख लिया या 12 घंटे के लिए रख लिया। उसके बाद अपने परिंदों को दे दिया। ठीक है, शुरू में अगर आपके परिंदे नखरे भी करते हैं ना, तो बाद में तो इसके ऐसे आशिक और ऐसे दीवाने हो जाते हैं कि इसको खाए बगैर उनका दिन नहीं गुजरता है। सही है, अच्छा अब जो लोग कहते हैं कि भाई इससे जो है ना परिंदों में चर्बी आती है, तो भाई सीधी सी बात है, अदरक और लहसुन काट के, वो भी तरीका मैं आपको बता दूंगा इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो। ये इस वीडियो को जो है ना अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, तो 2 से 3 दिन जो है ना लगेंगे, क्योंकि मैं जो है ना प्रॉपर आपको स्प्राउट बनाकर फिर परिंदों को खिला कर दिखाऊंगा। सही है,
इसमें 2 से 3 दिन लगेंगे, सही है, इसको बनने में, क्योंकि अभी आपके सामने है गंदम मैंने डाली है इसमें, ठीक है। और इसके बाद जो है ना ये आज रात में फूलेगी, फिर स्प्राउट बनेगा, सही है। तो उसमें 2 से 3 दिन लग जाते हैं आराम से, ठीक है। अच्छा, अब उसमें जो है ना आपने कम से कम 1 इंच तक जो है ना इनके स्प्राउट को बढ़ने देना है। कुछ लोग होते हैं वो बस वो डंडी, थोड़ी सी डंडी निकली, हाँ भाई बन गया स्प्राउट, नहीं, 1 इंच तक जो है ना, इतना कम से कम, इतना नहीं तो कम से कम इतना तो आपने, आधा इंच तो आपने बढ़ने देना है, ठीक है। तो ये आप अपने परिंदों को देंगे, आपके परिंदे जो है ना मस्त होकर इसको खाएंगे। अच्छा, एक राज की बात ये है मेरे भाई कि आपके परिंदों का जो वो है एज है ना, या समझो ग्रोथ जो है ना आपके परिंदों की, वो इससे जल्द जो है ना बड़े होते हैं। अगर एक नॉर्मल मिक्स दाने वाले परिंदे को आपने रखा हुआ है और दूसरी साइड पे आपने गंदम पे परिंदे को रखा हुआ है, आप एक तजर्बा कर लेना, आप अपने साइड पे आप एक काम करें, आप 2 केजीज अलग अलग बना दें, एक में मिक्स दाना दें, एक में जो है ना वो दें, गंदम वगैरह दें, ठीक है। मैं कहता हूँ कि गंदम वाला जो परिंदा है ना, उसके बच्चे भी अंडे देने के काबिल हो जाएंगे, फिर जाके आपका जो वो है मिक्स दानों वाली जो बजीज है, वो फिर जाके जो है ना अंडे देने के काबिल होंगी। ये इतनी फास्ट चीज़ है, इतनी तेज़ तरीन चीज़ है। अब इसका जो नेगेटिव, इसकी जो नेगेटिविटी है, ठीक है, देखो अब खाने को तो हम भी गंदम खाते हैं, और आपको अच्छी तरीके से पता है कि गंदम मोटा करती है, सही है। तो उसमें इसका इलाज क्या है? अगर तो ये पहली बात है कि आप इसको जो है ना एक बड़ा सा पिंजरा, कमरे से भी बड़ा, एक घर जितना पिंजरा दे दें, फिर तो ये जो है ना चलें फिरें, जो है ना अपना उड़ें मज़े से, इनको जो है ना वो नहीं लगे, इतनी चर्बी इतनी नहीं लगे, ठीक है। अब आपको ये भी पता है कि भाई चर्बी से हार्ट अटैक भी होता है परिंदों का, ठीक है। तो आप बोलोगे कि नहीं यार ये तो ख़तरनाक चीज़ है, तो देखो हल है एक चीज़ का, आप इसमें कोई चीज़ मिक्स करके नहीं दे रहे हो, इसमें कोई अल्लाह माफ़ करे कोई जो है ना आर्टिफिशियल चीज़, कोई दवाई शवाई मिक्स करके नहीं दे रहे हो। ये वही चीज़ है जो मैं खा रहा हूँ, आप खा रहे हैं यार वही आपने परिंदों को देनी है। उसका हल ये है कि आपने अदरक जो है, लहसुन और अदरक, उसको उबाल के उसका पानी इनको पिलाना है। वो तरीका मैं आपको बता दूंगा, हफ्ते में एक बार वो जो है ना आपने देना है इंशाल्लाह, या 2 मरतबा कर दें तो इसकी चर्बी जो है ना कटती जाएगी। चर्बी ये कटेगी तो इंशाल्लाह ये खाकर ये जो है ना जल्दी से ग्रोथ करेगा, और इसकी चर्बी भी उससे पानी से कटती जाएगी। तो एंड रिज़ल्ट जो है ना आपको बहुत प्यारा मिलेगा इसका। कुछ परिंदे आपने देखे होंगे, उनके पर जो है ना ज़्यादा शाइन नहीं मारते, ठीक है। अब इस पे अगर आप रखेंगे ना तो आपके परिंदे के पर भी शाइन मारेंगे, आपके परिंदे जो है ना उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी, और वो अंडे बच्चों की तरफ भी जल्दी जाएंगे, और उनके जो चिक्स हैं वो भी अंडे बच्चों की तरफ जल्दी से बढ़ेंगे। तो ये एक चीज़ है मेरे भाई, इसको जो है ना आपने मैं फिर से बता देता हूँ। आपने क्या किया, एक अदद बाउल लिया, बाउल में आपने जितना भी जो है ना वो क्योंकि मेरे पास तो, अगर मैं आपको दिखा दूँ, ये आपको नज़र आ रहा है, मैं सिर्फ इसकी मोटाई दिखाना चाह रहा हूँ कि मैंने तय दिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है। मतलब ये कि अच्छा खासा दाना है, ठीक है। ये समझो इनकी 1 हफ्ते की खुराक है, सही है, ठीक है भाई। तो मेरे पास जो है ना ये परिंदे जो है ना वो थोड़े से ज़्यादा हैं, तो इसलिए मैंने जो है ना इसको अपने हिसाब से बनाया है। और कुछ लोग जो है ना वो अपने हिसाब से बना सकते हैं, अगर उनके पास 1-2 परिंदे हैं, 2-3 परिंदे, 6 परिंदे हैं, तो वो अपने हिसाब से बनाए, ठीक है। आधे कप में जो है ना आप एक सिंपल हिसाब ले लो ना, गिलास है, गिलास में आधा कप आपने पानी का डाला, और आधा कप आपने गंदम का डाल दिया, आपका पूरा गिलास हो गया ना, ठीक है। उसको आपने रात में भिगो के रखना है। सुबह वो पानी पानी जो है ना निकालेंगे, वो इतना ज़्यादा पानी नहीं निकलेगा, मतलब आपने अगर आधा कप आधा गिलास पानी का भरा था ना, तो वो जो है ना चौथाई पे या ऊपर ऊपर थोड़ा सा जो है ना पानी होगा, बाकी सब जो है ना ये आप देखेंगे कि गंदम जो है ना आपकी मोटी ताज़ी हो चुकी होगी, सही है। तो वो जो है ना इसको, ये गंदम जो है ना पानी को जज्ब कर लेता है, सही है। आपने इस तरह रखा, रखने के बाद जो है ना आपने क्या किया, आपने वो उसी को खिला दिया। अगर आप स्प्राउट बनाना चाह रहे हैं तो भाई
उसका तरीका ये है कि आपने इसमें इतना ही पानी डाला, मतलब कि ये थोड़ा सा ना पानी नज़र आए। सही है, ये देख रहे हैं थोड़ा हल्का हल्का में अगर शाइन हो पानी की, ये देख रहे हैं थोड़ा सा शाइनिंग शाइनिंग चल रही है। ये थोड़ा सा पानी इसमें जो है ना आपने डाल दिया, बस तह तक जो है ना आपने ये लेवल इसका फिक्स कर दिया। लेवल फिक्स करने के बाद आपने इसको 2 से 3 दिन छोड़ दिया। 2 से 3 दिन छोड़ने के बाद इंशाल्लाह आपका सब स्प्राउट बन जाएगा। स्प्राउट जो है ना, अब उसमें स्प्राउट में भी आप डिपेंड करता है आप पे कि वो किन किन चीज़ों के साथ दे सकते हैं। डायरेक्ट स्प्राउट देना चाह रहे हैं वो भी आपकी मर्ज़ी है। अगर आप प्रॉपर एक सॉफ्ट फूड बना के देना चाह रहे हैं वो भी आपकी मर्ज़ी है। ठीक है, अब ये यहाँ तक मैंने स्टेप बना लिया। अब मैं वीडियो को पॉज करूँगा, मैं 2 दिन बाद जो है ना इसी जगह से मैं जो है ना बनाऊँगा वीडियो। तो फिर मैं आपको उसके जो है ना मुख्तलिफ़ तरीके बताऊँगा। ठीक है, 3-4 जो है ना ये पॉट यहाँ पे होंगे, यहाँ पे जो है ना डिफरेंट इनके जो है ना वो होंगे, क्या कहते हैं, बर्तन होंगे। उसमें जो है ना मैं आपको मुख्तलिफ़ खुराक बना कर दिखाऊँगा कि भाई ये कैसे बनती है, ये कैसे बनती है। अच्छा, अगर ये डालें तो इसका क्या फ़ायदा, ये पालक डाल दें इसमें उसका क्या फ़ायदा, मेथी डाल दें उसका क्या फ़ायदा है। सही है, थोड़ा सा नमक डाल दें, अंडा डाल दें उसका क्या फ़ायदा। ये सारी चीज़ें आपको बना कर दिखाऊँगा। और इंशाल्लाह आप लोगों को आपके इस तरीके से अगर आप करेंगे तो आपके परिंदे बीमार भी नहीं होंगे और आपके परिंदे आपको रिज़ल्ट भी अच्छा देंगे। इसको वीडियो को हम अभी पॉज करते हैं। तो 2 दिन बाद जो है ना मैं नई दूसरी वीडियो बनाकर फिर इनको जो है ना ज्वाइन करके इंशाल्लाह ये नेट पे डालूँगा। भाइयों अजीज़ों, तकरीबन 16 घंटे गुजर चुके हैं। अब ये देख रहे हैं आप, ये बड़े दाने हो गए। अब मैं उसको जब वो कर रहा था, पीसने की कोशिश कर रहा था, तो वो जो है ना 2 हिस्सों में तकसीम नहीं हो रहा था। अब इसको अगर हम देखें, ये आपके सामने, अब एक हाथ में वो पकड़ा, अब ये देखेंगे ये 2 हिस्सों में तकसीम हो गया। सही है, तो ये जो है ना इनके लिए काफ़ी बेहतरीन होता है। इसको जो है ना हमने अपने परिंदों को इतना सा हिस्सा जो है ना, ये इतना सा हिस्सा, अब मैं यार जल्दी जल्दी जो है ना मैंने कहा यार ये हिस्सा देते हुए ना वीडियो बना लो। पिछले कोई चीज़ लाया नहीं हूँ अपने साथ, कोई नहीं, खैर हो गई। ठीक है, ये इतना सा हिस्सा जो है ना हमने, ये देख रहे हैं आप, इतना सा हिस्सा हमने इनको अभी खिला देना है। और बाकी जो है उसके हम ये बाकी सारे काम बनाएंगे स्प्राउट। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह 20-22 घंटे बाद, जब तक ये स्प्राउट जो है ना बन चुके होंगे इंशाल्लाह। जी तो मेरे दोस्तों भाइयों, ये आप देख रहे हैं स्प्राउट तैयार हो गया। सही है, और अब हम इनको जो है ना एक दिन मज़ीद भी रख देता तो इससे ज़्यादा बड़े हो जाते। अच्छा, इसमें मैंने जो है ना क्या किया, मैंने इनको ढांपा नहीं है। ठीक है, मैंने जनाब इनको वैसे ही रख दिया, इसी तरह, मतलब खुले में रख दिया। एक जूम कर लो, हाँ इसी तरह खुले में रख दिया। अब आपने क्या करना है, एक और तरीका भी है इसका, वो भी मैं इंशाल्लाह आपको दूसरी वीडियो मेरी उसके लिए बनाता हूँ। असल में उसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें डाली हुई हैं। ठीक है, तो वो जो है ना मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने इससे ज़्यादा बड़े जो है ना आपने स्प्राउट अगर बनाने हैं, ठीक है, ये जैसे ये देखना, मैंने कहा था कि 1 इंच होना चाहिए। ठीक है, 1 या आधा मैंने बोला था। ठीक है, तो इससे जो है ना इनका गुजारा हो जाएगा इंशाल्लाह, उम्मीद काफ़ी है। सही है, ये देखें, अभी ये इनको देते हैं, उसकी वजह ये है कि इन्होंने जो है ना दिए हुए अंडे बच्चे, तो अंडे बच्चे दिए हैं, तो हम नहीं चाहते कि यार वीडियो बनाने के चक्कर में इनके बच्चों को हम भूखा रखें। तो ये इनको दे दूंगा, दूसरी वीडियो जो है ना इन बिटवीन तैयार करके जो है ना इंशाल्लाह वो भी बता दूंगा इंशाल्लाह। वो फिर कोका कोला या फेंटा या किसी भी ऐसी बोतल में बनाकर मैं दिखाऊंगा कि वो स्प्राउट कैसे बनते हैं। और उसमें टाइम भी जो है ना, ये जैसे इसको बनाने में 2 दिन लगे, ठीक है, तो उसको बनाने में अगर 2 दिन में तो सिचुएशन बहुत चेंज होगी। अच्छे खासे जो है ना वो बड़े हो जाते हैं बोतल वाला जो तरीका है उसमें। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। थोड़ी सी लंबी हो गई थी,
उसके लिए माजरत। चैनल को लाइक ज़रूर कीजिए मेरे भाई, और इसको जो है ना चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए मेरे भाई। सब्सक्रिप्शन की कोई फ़ीस नहीं है। थैंक यू सो मच, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।